Simple Learning Corner। अब हिंदी में। सच्ची मित्रता। गिलहरी और कुत्ते की कहानी। एक बार दो बहुत ही अच्छे दोस्त थे। एक थी गिलहरी और एक था कुत्ता। वे दोनों हमेशा एक साथ ही रहते और एक साथ ही खेलते थे। गिलहरी बहुत ही चुस्त थी और वह हमेशा हर खेल में जीत जाती थी। कुत्ते को बहुत बुरा महसूस होता था और वह सोचता था कि वह किसी काम का भी नहीं है। एक दिन बहुत ही तेज बारिश होने लगी। गिलहरी को बहुत मस्ती सूझी और वह बहुत उछल कूद करने लगी। उछल कूद करते हुए अचानक से गिलहरी का संतुलन बिगड़ा और वह नीचे पानी में गिर गई। गिलहरी अपने दोस्त कुत्ते को उसकी मदद करने के लिए बुलाने लगी। गिलहरी की आवाज़ सुनते ही कुत्ता अपनी दोस्त गिलहरी की मदद के लिए दौड़ता हुआ चला आया। उसके बाद गिलहरी कुत्ते की पीठ के ऊपर बैठकर एक सुरक्षित स्थान पर पहुंच गई। गिलहरी ने उसकी जान बचाने के लिए अपने दोस्त कुत्ते को धन्यवाद किया। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमेशा अपने ऊपर विश्वास रखें। हर कोई अपने तरीके से खास होता है। हर किसी में अपना एक हुनर होता है। आशा करती हूँ आपको ये कहानी पसंद आई। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।